अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो हम सीखेंगे कि साउंड इफ़ेक्ट वीएन वीडियो एडिटर में कैसे लगाते हैं। आप अगर कोई वीडियो बना रहे हैं, कोई वीडियो यूट्यूब के लिए बना रहे हैं, किसी सोशल मीडिया के लिए बना रहे हैं, तो उसके लिए अपनी वीडियोस में साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगाते हैं। तो उसके लिए हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। इससे पहले हमने म्यूज़िक के ऊपर वीडियो बनाई थी। इससे पहली वीडियो है कि आप वीडियो में कैसे म्यूज़िक यूज़ कर सकते हैं। तो इससे पहले वाली वीडियो को आप देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे साउंड इफ़ेक्ट के ऊपर। तो उसके लिए सबसे पहले मैं बैक करता हूँ और सबसे पहले हम जब वीएन वीडियो एडिटर ओपन करते हैं, इस तरह का वी इंटरफेस आपको पास शो हो जाएगा। तो उसमें सबसे पहले आप प्लस वाले आइकन को क्लिक करेंगे, तो आपके पास न्यू प्रोजेक्ट ये शो हो जाएगा, नया पेज आ जाएगा जिसमें न्यू प्रोजेक्ट लिखा होगा, कैंची का निशान भी है। इसको क्लिक करेंगे तो आपकी गैलरी में ये शो कर देगा। तो आप गैलरी में वो वीडियो ले सकते हैं जिसके ऊपर आप काम करना चाहते हैं, कोई या कोई स्लाइड पिक्चर ले सकते हैं जहाँ पर आप ज़ाहिर है वीडियो भी लेंगे। तो मैं वक्ती तौर पे एक बैकग्राउंड ले लेता हूँ आपको समझाने के लिए। जब ये आप सेलेक्ट करें तो नीचे नेक्स्ट का बटन हाईलाइट हो जाएगा, उसको आप क्लिक कर लें। जब जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपकी टाइमलाइन पर आ जाएगा। वीडियो या बैकग्राउंड में बैकग्राउंड ले रहा हूँ, आप वीडियो ले सकते हैं जो आपकी वीडियो होगी उस हिसाब से। तो ये देखिए एंड पे जब जाएंगे तो ये ब्लैक कलर का इनपुट टाइटल है, इसको सिलेक्ट करें और डिलीट के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। अब मज़ीद इसको रेशो सेट करेंगे कि आपको किस मकसद के लिए वीडियो बना रहे हैं, यानी सोशल मीडिया के लिए। तो उसके लिए ये ओरिजिनल को क्लिक करेंगे, सबसे ऊपर ओरिजिनल आपको लिखा नज़र आ रहा है, इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये सारे रेशियो आपको शो हो जाएंगे। अगर आप शॉर्ट बना रहे हैं, टिकटॉक के लिए बना रहे हैं, कोई यूट्यूब रील बना रहे हैं, यूट्यूब के लिए शॉर्ट वीडियो बना रहे हैं, या यूट्यूब के लिए लॉन्ग वीडियो बना रहे हैं। अब हम लॉन्ग वीडियो पे क्लिक करेंगे, 16:9 का रेशो है, इसको जब सेलेक्ट करेंगे तो गुड के निशान से ओके करेंगे तो हमारे पास लॉन्ग वीडियो का यानी जैसे साइज़ रेशो हमारे पास सेट हो गया है। अब इसमें सबसे पहले हम ये करेंगे कि ये म्यूज़िक का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा है ऊपर, टैप टू ऐड म्यूज़िक, इसके बटन को प्लस वाले को ऐसे इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए तीन ऑप्शन शो हो जाएंगे। सबसे पहला ऑप्शन है म्यूज़िक का, उसके बाद इफ़ेक्ट्स का, उसके बाद रिकॉर्ड का। कल इससे पहले जो वीडियो हमने म्यूज़िक के ऊपर बना दिया है कि कैसे आप अपनी वीडियो में म्यूज़िक ऐड कर सकते हैं। आज की वीडियो में इफ़ेक्ट पर बात करेंगे। इफ़ेक्ट को जब क्लिक करेंगे तो इस तरह के आपके पास ये सारे साउंड इफ़ेक्ट्स आपके पास शो हो जाएंगे। और इसके बाद ये फेवरेट हैं, अगर आपका फेवरेट कुछ सेव किया हुआ है तो वो भी शो होगा। नहीं तो माई साउंड में जाएंगे, जो आपने डाउनलोड किए होते हैं, बाहर से लिए होते हैं, वो आपके पास शो हो जाएंगे। तो सबसे पहले हम साउंड इफ़ेक्ट्स पे चलते हैं। तो ये साउंड एफ एक्स भी लिखा होता है, साउंड इफ़ेक्ट भी होता है। तो इसको ये किस मुख्तलिफ मोबाइल में मुख्तलिफ़ किस्म के उसके यानी एप्लीकेशन जो होती हैं, कैपकट है, दूसरी एप्लीकेशन है, तो उसमें मुख्तलिफ आपको ये नज़र आएंगे इसका जो इंटरफेस है। लेकिन सबसे बेहतर ये एप्लीकेशन है यानी वीएन वीडियो एडिटर, क्योंकि इसके ऊपर कोई लोगो नहीं होता, कोई इस तरह का वो मसला नहीं होता, बिल्कुल फ्री होती है, ये ईज़ी टू यूज़ होती है। तो इससे पहले भी मैं वीएन के ऊपर तो कंप्लीट ट्यूटोरियल बना चुका हूँ इस मेरी क्लास में। इसी जो आप देख रहे हैं, इसी में पीछे जाके आप दूसरी वीडियोस भी देख सकते हैं जिसमें मुकम्मल एडिटिंग मैंने दिखाई है। तो अगर आपको मेरी वीडियो फ़ायदा देती हैं, आपके काम की कुछ हेल्प करती हैं, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार लाजमी करें। सबसे पहले चलते हैं, ये सबसे पहले ये कार्टून वाले को क्लिक करते हैं और ये देखिए सही, ये सारे साउंड इफेक्ट है, 26 हैं ऊपर आपको ये देखिए कार्टून जो होते हैं उसके साउंड है। आप अपनी वीडियो में अगर कार्टून का करेक्टर लेकर आना चाहते हैं तो उसके ऊपर ये आप लगा सकते हैं। एक एक करके हम चेक करते हैं। इसी तरह आप सारे इसको पहले सुन लें, जो आपको अच्छा लगता है तो उसको आप अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हैं।
अभी किसी एक को मैं यूज़ करता हूँ, जब आप वीडियो में लगाना चाहते हैं इसके आगे यूज़ लिखा आ रहा है। अब यूज़ के ऊपर क्लिक करेंगे तो ये आपकी टाइमलाइन पर आपकी वीडियो में आ जाएगा। अब इसको जहाँ पर रखना है, मिसाल के तौर पर कहीं भी रखना है, कोई कैरेक्टर है जो आप लेकर आए हैं, मिसाल के मैं लाकर आपको दिखा देता हूँ। ये एक कैरेक्टर है मिसाल के तौर पर जो आपकी वीडियो में है, यहाँ पर है। तो इसको आप अगर लगाना चाहें तो मैं आपको ये इसको क्लिक करेंगे, और मैं आपको अभी डिटेल में नहीं जाऊँगा क्योंकि ये देखिए यहाँ पर आ गया। देखें आपकी वीडियो है, आपका ये करैक्टर आता है समझो यहाँ पर। तो आप यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट लगाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास साउंड इफ़ेक्ट ये वाला है। तो इसको आप होल्ड करके रखेंगे थोड़ा सा, तो ये आगे आप मूव करते जाएंगे। देखें इसी के बराबर आ गया। इसको होल्ड करेंगे जब, तो उसके बराबर आ जाएगा। मिसाल के तौर पर ये देखिए ये चल रहा है, ये देखिए उसी के ऊपर से मैं जब ये साउंड हो जाएगा, ये इसको आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। मज़ीद चलते हैं साउंड पे, इफ़ेक्ट्स पे, और अभी किसी और का फास्ट स्विच का देख लेते हैं। अब ये इसमें कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं यूज़ कर रहा हूँ। ये देखिए हमारे पास आ गया है। ये यानी कुछ साउंड इस तरह के होते हैं जो आपके करैक्टर के मुताबिक, जो आपने करैक्टर लिया होता है वीडियो में या जिसको दिखाना चाहते हैं, उस हिसाब से आप उसमें ले सकते हैं। आगे चलते हैं, मज़ीद एक आधा और ले लेते हैं। इसमें आगे ये देखिए रिंगिंग भी है। रिंगिंग क्या है, रिंगिंग का है। ये नीचे देखिए डोर बेल लिखा है, ऊपर स्कूल लिखा हुआ है। इस तरह आप डोर बेल, ये देखिए डोर बेल है आपके। अगर कोई किसी को कैरेक्टर को आना दिखा रहे हैं, वो अगर बेल दे रहा है, मिसाल के तौर पर कोई वीडियो बना रहे हैं कोई, तो वो जो वो बेल देगा, ऐसे कोई साइन करेगा, तो वहाँ पर ये आप लगा सकते हैं। ये देखिए ग्लास ब्रेक का है। अगर आपके पास कोई वीडियो में आप दिखा रहे हैं किसी के ब्लॉक ग्लास ब्रेक हो रहा है, तो वहाँ पे आप ये लगा सकते हैं। इसको यूज़ पे ले आएंगे, ये देखें इस तरह का हो सकता है। अगर आप साथ साथ वॉइस ओवर भी कर रहे हैं या रील बना रहे हैं जो साइलेंट वीडियोस होती हैं, तो उसके लिए साउंड का इतना इशू नहीं होता। लेकिन अगर पर आप साथ साथ कुछ बना रहे हैं, जैसे वॉइस ओवर भी कर रहे हैं साथ, जैसे ये मैं कर रहा हूँ, तो उसके लिए ये इसको क्लिक करेंगे तो इसका जो साउंड है ना, वॉल्यूम है, वो कम कर लें। कम से कम 15 के पास कर लें। दो तकरीबन 15, मैं 15 ही रखता हूँ, लेकिन आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा। या आप देख लेते हैं। फिर इसी तरह आप अपने हिसाब से उस वीडियो का जितना भी साउंड इफेक्ट रखना चाहते हैं, उस हिसाब से रख सकते हैं। मज़ीद चलते हैं आगे। अब ये देखें इसमें से कोई भी आप इमोशन है। इसमें कोई भी आप यूज़ कर सकते हैं। ये देखें, इसमें देख लें। इसी तरह आप अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। मैं सारे इसलिए नहीं चेक करा रहा कि वीडियो बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए इसी तरह आते हैं फेवरेट में। फेवरेट में आप अगर कोई फेवरेट करके रखा होता है, वो आपकी लिस्ट में शो हो जाएगा। माई साउंड में आ जाता है, इसमें भी देख लेते हैं थोड़ी बहुत ही। ये देखिए ये इंट्रो है। ये एक न्यूज़ इंट्रो है। उसके बाद Assalamualaikum viewers, we are here with today's important
ये देखें, ये था ये वॉइस ओवर हुआ है कोई भी इस तरह के आप कुछ भी। ये देखिए पेन क्लिक का पेन क्लिक का ये जो डाउनलोड किया हुआ है, इसको दोबारा करता हूँ, आप गौर से सुनिएगा। ये देखें, ये पेन क्लिक है। इसी तरह मुख्तलिफ आप मुख्तलिफ आप साउंड इफ़ेक्ट इसमें ऐड कर सकते हैं। इस तरह साउंड इफ़ेक्ट ये देखें बहुत सारे हैं, हर जो भी आप ओपन करेंगे सारे आपको मुख्तलिफ नज़र आएंगे। ये देखें इसमें कितने सारे हैं, इसमें वैरायटी शो में है, ये देखिए कितने सारे हैं। ये वो थे जो इसके डिफ़ॉल्ट हैं अपने हैं, और आप बाहर से भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिस तरह आपके माई साउंड में आ जाएंगे। तो इसी तरह ये मुख्तलिफ आपने साउंड चेक किए, आप प्रैक्टिस करें, बार बार प्रैक्टिस करें, क्योंकि मैं तो जल्दी में बना रहा हूँ। आपने जब भी करनी है तो सही प्रैक्टिस से करनी है, और सही यानी एक एक चीज़ को चेक करना है, उसके वॉल्यूम्स को चेक करना है, उसको साउंड को चेक करना है कि कहाँ पर सही बैठता है, और जो करैक्टर है उसके बराबर में काम जैसे करैक्टर वो शो हो, वो साउंड इफ़ेक्ट भी वहाँ पर लग जाए। तो मुख्तलिफ आप इस चीज़ को कर सकते हैं। ये जैसे व्लॉग वालों का है, मुख्तलिफ उनका है। उसके अलावा ये मुख्तलिफ इसमें ट्रांजैक्शन अगर कोई ऐड करते हैं तो उसके ऊपर अलग साउंड होते हैं। तो इसी तरह मुख्तलिफ अभी मैं मुकम्मल डिटेल में जाऊँगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें, और कमेंट्स बॉक्स में कमेंट सेक्शन में अपने राय का इज़हार लाजमी करें। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।